we are going to discuss few important basic concepts of accountancy. These are not all basic concepts, but I'll tell you three basic concepts. Today we'll discuss, first one is assets, second one is capital, and third one is expenses. There are certain relation between all these three, that's why I'm taking these three concepts only. Okay, if I'll ask you, what do you mean by asset? Most of the student tell me, whenever I ask question, what do you mean by asset, to most of the student answers are asset means building, land, cash, so many things. But these are actually examples of assets, not actually assets. I'm not going to tell you exact definition of an asset, but I'll try to explain you what actually asset means. Okay. Asset means a value. Value means anything which possesses certain value. Value means a financial aspect. Anything having value which gives you benefit. Anything which having certain value which give you benefit. Like if you say, sir, building is an asset. Okay, building possesses certain monetary benefits for us. Like if we set up our office in building, we create money from that office. Suppose hum dukaan kholte hain, toh we earn profit from that shop. Okay. So any benefit which we derive from anything which is in the possession of business, that is called asset. Asset means anything through which we can derive benefits. Okay. Benefit, but future benefits. Future means maybe a day after tomorrow, maybe after a week, maybe after 5 years, maybe after 10 years. Anything which is in the possession of business or firm, which help us in generation of money, which help us in creation of money, which help in creation of wealth, all things are termed as an asset. Okay, next thing is capital. Now come to capital. Capital means, if I'll ask, what do you mean by capital? So most of the students tell me capital is a money which is invested by proprietor or owner in a business. Okay, that's fine, that's correct. But capital doesn't mean only cash invested by a businessman. Suppose, one more thing, whenever we are discussing these concepts are for business, not for a businessman. There is a small concept of separate entity concept. I think all you are familiar about this. We'll discuss it later. Separate entity concept states that the entity or existence of owner is different from business. We always consider business a separate person and a owner is a separate person. So that's very important concept to clarify the concept of capital. Okay. Capital means, suppose, I'll take example. I'll consider myself as a business. Suppose my name is ABC Limited. ABC Limited is a business. And you people are the owner of this business. That means you are owner, I am a business. I need capital, you give me capital. Okay, capital means whatever you give to me is capital. Suppose you give me a 1,000 rupees or 1 lakh rupees for starting a business. So that 1,000 rupees is considered as a capital. Okay. It's a simple definition and most of the student familiar about this, they take it as a capital. Jo bhi paisa owner ne business ko diya hai, that money, that contribution is considered as capital. Okay. But there is a slightest thing, I'll try to explain it. Actually, it's considered claim. Capital means a claim. Claim means, as a business, I have certain claim from you. That means I have a certain right to take money from you. So claim of owner. Sorry.
claim of owner. As a owner, you have a certain claim over me. That means I owe you some money. I'll give you some money, but not from my pocket. Claim of owner. Owner means you. You'll take money from me, but in total assets. Okay. I'll come to this point later. What this means in total assets of business. I'll explain it later. Okay. Next point is expenses. I'll correlate all these three points. Wait for a few minutes. Expenses. What do you mean by expense? Most of the students say, sir, expense means day-to-day expenses or whatever we pay for day-to-day running cost of a business or anything like salary, commission, brokerage, wages. All these are examples of expenses. Correct. These are examples. But again, I have to clear something. Expense means value. Again, the same word, value. Expense is a value whose benefit, expense is a value whose benefit is already taken. कोई भी वैल्यू कोई भी अमाउंट जिसको हमने पे किया है बट इन रिटर्न ऑफ दैट अमाउंट जो बेनिफिट हमें मिलना था दैट बेनिफिट इज ऑलरेडी बीन टेकन तो डिफरेंस इज ऑलरेडी टेकन एंड फ्यूचर इफ वी पोजेस समथिंग वी पे मनी फॉर सपोज वी पे मनी फॉर बिल्डिंग बट वी स्टिल हैव टू डिराइव बेनिफिट फ्रॉम दैट बिल्डिंग अभी हमने उसका बेनिफिट लिया नहीं है विल डिराइव इट्स बेनिफिट इन फ्यूचर और फ्यूचर में लेते रहेंगे बट सपोज अगर आपने क्या किया रॉ मटेरियल खरीदा यू परचेज रॉ मटेरियल तो आपने जब उसको पेमेंट किया यू बाय रॉ मटेरियल दैट मींस आपने उसका पेमेंट कर दिया आपने उस रॉ मटेरियल को अपने पास ले आया रॉ मटेरियल लाने के लिए यू हायर ट्रक ट्रक वाले ने ट्रांसपोर्टेशन चार्ज आपसे लिया हिल चार्ज 5000 रुपीज फ्रॉम ब्रिंगिंग गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर आपने उनकी फैसिलिटी लिया आपने उनका बेनिफिट ड्राइव किया एंड आपने उसके बेनिफिट को अवेल कर लिया एंड यू पे फॉर दैट बेनिफिट दैट इज कंसिडर एज expense okay basic three points ye hain now elaborate it more I'll elaborate it more suppose hum expense se shuru karte hain dust again you consider yourself owner main business abc limited aap malik hai mere aapne mujhe kuch paise diye hain that amount is considered as capital which is initial amount given by you aap mujhse wo paise wapas le sakte hain but I'll come to that point एसेट मीन्स बेनिफिट या कोई भी वैल्यू जिसका बेनिफिट हम फ्यूचर में लेने वाले हैं सपोज वी विल स्टार्ट फ्रॉम एक्सपेंस विल टेक एग्जाम्पल अगेन ए बी सी लिमिटेड ये बिजनेस है बिजनेस मीन्स कंपनी हो सकती है मैं मिस्टर ए सपोज मैं मिस्टर ए इनके यहाँ काम करता हूँ मैं इनके यहाँ अकाउंटेंट हूँ ओके बींग एन अकाउंटेंट मैं एबीसी लिमिटेड में वर्क कर रहा हूं सपोज मैंने इनके यहां काम किया 31 मार्च 2020 तक 1 मार्च 2020 से 31 मार्च 2020 तक काम किया देन ऑन 31 मार्च आई आस्क एबीसी लिमिटेड टू गिव सैलरी मैं उन्हें कहूंगा कि आप मुझे सैलरी दो आई वर्क यू फॉर वन मंथ ऑन 31 मार्च वो मुझे मेरे काम के बदले में द वर्क विच आई हैव बीन डन फॉर एबीसी लिमिटेड दैट मींस दे डिराइव सर्टेन बेनिफिट फ्रॉम मी उन्होंने मेरे बेनिफिट लिया और ऑलरेडी दे हैव टेकन बेनिफिट मैं एक महीने से उनके यहाँ काम कर रहा था तो दे हैव टेकन माई बेनिफिट इस बेनिफिट के बदले में दे विल पे वो मुझे कुछ पे करेंगे सपोज 10,000 उन्होंने पे किया यहां पे एक कंसेप्ट है बच्चों का इफ आई आस्क यू कि उन्होंने मुझे क्या दिया तो डेफिनेटली यू विल से सर सैलरी दिया वेजेस दिया सैलरी दिया ओके बट थोड़ा सा यहां पे आपको डिफरेंट तरीके से सोचना है आपको अपने आप को बिजनेस कंसिडर करते हुए यह सोचना है कि बिजनेस ने मुझे यानी मिस्टर ए को क्या दिया उन्होंने सैलरी दिया एग्जैक्टली सैलरी दिया दैट्स फाइन बट I'll say आप सैलरी की जगह वर्ड यूज करो बिजनेस दैट मीन्स एबीसी लिमिटेड हैव गिवन
कैश, उन्होंने पैसे दिए। पैसे किसको दिए? मिस्टर ए को दिए। क्यों दिए? रीजन बिहाइंड पेमेंट ऑफ कैश, एग्जैक्टली द वर्ड इज रीजन। अकाउंट हमें यही सिखाता है व्हाई वी पे मिस्टर ए, हम मिस्टर ए को क्यों पे करें, बिकॉज ही हैज गिवन अ सर्टेन बेनिफिट टू अस, उन्होंने हमारे अकाउंट्स को मेंटेन किया है। इस सर्विस के बदले में, इस बेनिफिट के बदले में विच वी अवेल्ड फ्रॉम मिस्टर ए, वी हैव टू पे सर्टेन वैल्यू टू हिम, हम उनको कुछ पैसे पे करेंगे, दैट इज 10,000 rupees। द रीजन बिहाइंड पेमेंट ऑफ 10,000, रीजन, अगेन इंपॉर्टेंट वर्ड रीजन, द रीजन बिहाइंड पेमेंट ऑफ 10,000 कैश इज सैलरी। The reason behind payment of 10,000, I am repeating it again, the reason behind payment 10,000 rupees to Mr. A, we have to name that reason, हमें उसका नाम देना होता है। तो यहाँ पे जो reason है, उस reason का नाम है salary, and as an accountant, we have to record it as a salary. Suppose हमने goods को एक जगह से दूसरी जगह मंगाया, transportation cost के लिए we pay a transporter rupees 5,000, again we paid him cash, हमने उसे कैश पे किया, पैसा पे किया। ये नहीं सोचना है कि हाउ वी पे हिम, चेक से भी दे सकते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग से दे सकते हैं, हार्ड कैश दे सकते हैं, बट वी पेड हिम कैश, आई एम यूजिंग वर्ड कैश, हमने उन्हें पेमेंट किया। वी नीड टू रिकॉर्ड दैट पेमेंट, हमें मेंशन करना होगा कि रीजन बिहाइंड दैट पेमेंट, आपके फर्म से 5,000 चले गए, क्यों गए? द रीजन बिहाइंड दैट पेमेंट इज सैलरी, द रीजन बिहाइंड पेमेंट इज ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, जिसे हम फ्रेट कहते हैं, और भी बहुत से एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, कमीशन होता है, वेजेस होते हैं, रेंट होता है, ऑफिस का रेंट, हमने अपने लैंडलॉर्ड को भी पे रुपीज 15,000 फॉर रेंट, वाई? बिकॉज वी हैव अवेल सर्टेन बेनिफिट फ्रॉम दैट बिल्डिंग, हमने उस बिल्डिंग से कुछ बेनिफिट ऑलरेडी, वी हैव टेकन दैट बेनिफिट, हमने वो बेनिफिट ले लिया और बेनिफिट लेने के बाद उन्हें पेमेंट किया, तो दैट इज इन एक्सपेंस। तो हम इसमें कह सकते हैं एक्सपेंस मीन्स the benefit which has already taken, it's a payment or a value which we pay to a someone from whom we avail certain benefit, humne unse kuch benefit liya hai. Okay, we continue with same example, suppose, I think clear hoga isme, again ABC Limited, main ABC Limited ke liye kaam kar raha hu as an accountant, ABC Limited mein maine kaam kiya 1st April से 30th अप्रैल तक, आई वर्क फॉर 1 month, अगेन जैसे ही 30th अप्रैल आएगा मैं इनसे कहूंगा कि आप मुझे 10,000 रुपीज दीजिए फॉर माय बेनिफिट जो मैंने आपको दिया। ओके, यहां पे थोड़ा सा डिफरेंस, अप्रैल के बाद नेक्स्ट मंथ आएगा मई में, अगेन आई एम एलिजिबल टू गेट 10,000 सैलरी, बट मुझे पैसे की जरूरत थी, मैंने एबीसी लिमिटेड से कहा आई नीड सर्टेन मनी, आप इस पीरियड का 10,000 मुझे दे रहे हैं, बट आई एम इन अ नीड ऑफ मनी, तो प्लीज आप मुझे नेक्स्ट मंथ का पैसा भी अभी दे दीजिए। देन एबीसी लिमिटेड गिव्स मी 20,000 rupees, एबीसी लिमिटेड ने मुझे 20,000 rupees पे कर दिए। नाउ द सिनेरियो इज डिफरेंट, अप्रैल मंथ का बेनिफिट आई हैव ऑलरेडी गिवन, मैंने उन्हें इसका बेनिफिट दे दिया है और मैंने लिखा बेनिफिट ऑलरेडी टेकन, दैट मींस एक्सपेंसेस। तो आप कहोगे सर आपने कहा बेनिफिट दे दिया तो 10,000 तो हमारा सैलरी चला गया, बट मई मंथ जो अभी तक आया ही नहीं है और मैंने उसकी बेनिफिट अभी लिया ही नहीं, एज एन कंपनी, कंपनी ने वो बेनिफिट मेरा लिया ही नहीं, बट कंपनी फिर भी मुझे उसके लिए पैसा दे रही, अगेन मनी का फ्लो हो रहा है टूवर्ड्स outside of business, 10,000 rupees firm ki taraf se employee Mr. A mere paas aa gaye, aapne mujhe paise diye, but ab main aapse puchunga ye kya hua, expense hai ya nahi, to you'll definitely say, agar main puchu kitne ka expense hai to aap kahoge ki sir 20,000 ka expense hai kyunki ye salary pay hua hai 20,000, Mr. A hamare worker hai, hum unko salary dete hain, good, correct, but maine kaha ki hum एक्सपेंस उसको ही कहेंगे जिसका बेनिफिट वी हैव ऑलरेडी टेकन एंड मनी पेड फॉर दोज थिंग्स, क्या हमने इस 10,000 का बेनिफिट अभी तक लिया है? नो, 20,000 का पेमेंट किया है बट बेनिफिट इज टेकन ओनली फॉर 10,000 का बेनिफिट अभी भी हमें लेना बाकी है, स्टिल वी आर इन अ कंडीशन टू टेक बेनिफिट ऑफ दैट 10,000 विच इज पेड टू मिस्टर
ए हमारे अकाउंटेंट जिनको हमने 10,000 एक्स्ट्रा दे दिया फॉर नेक्स्ट मंथ, वी हैव राइट टू टेक बेनिफिट ऑफ मिस्टर ए. आप फर्म है, आपने मुझे नेक्स्ट मंथ की सैलरी अभी पे कर दी, आपके पास पूरा अधिकार है, यू हैव टोटल राइट टू टेक माई सर्विस माई बेनिफिट फॉर नेक्स्ट मंथ. ओके, तो अब यहाँ पे हम इसको डिवाइड कैसे करें सर? 20,000 आप कह रहे हैं कि जो हमने बेनिफिट लिया है उसी को हम एक्सपेंस मानेंगे, जो हमने बेनिफिट नहीं लिया उसे भी हम एक्सपेंस नहीं मानेंगे. करेक्ट. तो यहाँ पे एक पॉइंट आता है जिसको एक्सप्लेन करना था. नाउ एज अ फर्म, एज अ कंपनी, नाउ यू आर इन अ कंडीशन और यू हैव अ स्पेशल राइट टू टेक माई बेनिफिट, टेक माई सर्विस फॉर वन मोर मंथ. आपके पास एक राइट आ गया, इस राइट को हम कहते हैं एसेट. दैट मींस आपने जो 10,000 का पेमेंट किया है, एक्स्ट्रा पेमेंट किया है, नाउ एज इन कंपनी या बीइंग इन कंपनी यू आर इन अ कंडीशन टू टेक फ्यूचर बेनिफिट फ्रॉम मिस्टर ए, यानी मुझसे आप फ्यूचर में बेनिफिट ले सकते हो. ओके, तो यहां पे एक कंसेप्ट और इंक्रीज हो जाता है जिसे हम कहते हैं राइट. दैट मींस राइट इज ऑल्सो एन एसेट फॉर अ फर्म और अ कंपनी. कंपनी के पास अगर कोई राइट है, कोई अधिकार है थ्रू विच ही कैन टेक अ बेनिफिट इन फ्यूचर. अब हम एसेट हमेशा दिमाग में एग्जाम्पल रखते हैं कि एसेट मीन्स लैंड एंड बिल्डिंग, फर्नीचर हो गया, प्लांट हो गया. बट आई एम नॉट अ लैंड, आई एम नॉट अ बिल्डिंग, आई एम नॉट अ प्लांट, आई एम नॉट अ फर्नीचर, आई एम अ ह्यूमन बींग, बट ऑल दो आई एम योर एसेट, बट ओनली फॉर रुपीज 10,000 जो मुझे आपने एक्स्ट्रा दिया है, जिसके लिए मैंने अभी आपको अपनी सर्विस नहीं दी. ओके, ये तो बात हो गई एसेट की. तो देयर आर सर्टेन एसेट जो इस तरीके से भी होती है, हम उसे राइट्स भी कह सकते हैं. नाउ कम फॉर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट. तो थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं, अगर हमने 20,000 अपने पास से पे किया है तो वी रिकॉर्ड इट एज सैलरी, बट नॉट एग्जैक्ट एज सैलरी. इसमें हम जो 10,000 का पार्ट है विच इज पेड फॉर फ्यूचर, हम इसे सैलरी कहते हैं, बट हम इसे कहते हैं ये क्योंकि हमारी एसेट हो गई है तो वी कंसिडर इट प्री पेड सैलरी. हम पूरे को सैलरी नहीं कहेंगे, हम 10,000 को विल कंसिडर प्री पेड सैलरी. दैट मीन्स पार्ट ऑफ सैलरी विच इज पेड इन एडवांस, हम इसे एडवांस सैलरी भी कहते हैं. विल कम टू दैट पॉइंट जब हम अकाउंटिंग सिखाएंगे, जर्नल एंट्री सिखाएंगे, तो उसमें आपको बताएंगे एग्जैक्टली व्हाट आर द टर्म्स विच वी आर गोइंग टू यूज फॉर रिकॉर्डिंग दीज ट्रांजेक्शंस. ऑल्दो 20,000 का रुपया हमारे पास से आउटफ्लो हुआ, पैसे गए, तो वी कंसिडर 10,000 एज एन एक्सपेंस जो सैलरी माना जाएगा. अगेन 10,000 फर्दर मोर एक्सपेंस, टोटल हमारा 20,000 एक्सपेंस है, बट उसका 10,000 विल कंसिडर एज प्रीपेड सैलरी और दैट विल बी कंसिडर योर एसेट. ओके, नाउ कम टू नेक्स्ट एग्जाम्पल. इसी से रिलेटेड थर्ड एग्जाम्पल, एबीसी लिमिटेड, इट्स अ बिजनेस, मालिक है, कंपनी है, फर्म है, मैं मिस्टर ए, आई एम एन अकाउंटेंट ओवर देयर, मैं इनके अकाउंट्स मेंटेन करता हूँ, इन रिटर्न ऑफ दीज अकाउंट मेंटेनिंग आई विल गेट सर्टेन मनी. ओके, मैंने 1 मार्च से 31 मार्च पूरे टाइम इनके यहाँ पूरे महीने काम किया. आई विल रेंडर माई सर्विसेज, मैंने इनको सर्विस दिया. इसके बदले में इनसे 31 मार्च को मैंने कहा, 31 मार्च आ गया, नाउ प्लीज गिव मी माई सैलरी रुपीज 10,000. अब एबीसी लिमिटेड बेनिफिट ऑलरेडी दे हैव टेकन माई बेनिफिट फॉर द होल मंथ, उन्होंने मेरा बेनिफिट ले लिया है, उन्होंने मेरी फैसिलिटी यूज कर ली है. नाउ आई एम एलिजिबल टू टेक सैलरी, बट ड्यू टू एनी रीजन, मे बी सर्टेन रीजन्स, ड्यू टू COVID-19 सिचुएशन, एबीसी लिमिटेड ने कहा कि हम आपको सैलरी अभी नहीं दे सकते, वी आर नॉट इन अ कंडीशन टू पे यू सैलरी. अब प्रॉब्लम आ गई, उन्होंने कहा हम बाद में दे देंगे, बट ऑन 31 मार्च हम आपको अभी सैलरी नहीं दे सकते, यू हैव टू वेट फॉर 4-5 डेज. नाउ अब हम क्या करें, 10,000 की सैलरी पे करनी थी, बेनिफिट वी हैव ऑलरेडी टेकन, बट हमने उसका पेमेंट तो किया नहीं. तो क्या आप कहोगे सर ने कहा था बेनिफिट टेकन तो दैट मीन्स हुआ एक्सपेंस, तो क्या ये एक्सपेंस होगा? आपको लग रहा होगा नहीं, ये एक्सपेंस नहीं होगा. ठीक है, क्लियर करते हैं. बेनिफिट ऑलरेडी टेकन बट अमाउंट स्टिल वी हैव टू पे दैट अमाउंट, हमने अभी पैसे पे नहीं किए बट हमने बेनिफिट ले लिया. इसके लिए यहाँ पे एक हम लाइन मेंशन कर देंगे, एनी वैल्यू और अ बेनिफिट इज ऑलरेडी टेकन, हम ले चुके हैं, बट इट डजंट मैटर वेदर
payment has been made or not. ये एक नई चीज ऐड कर दी. बेनिफिट इज ऑलरेडी टेकन बट इट डजंट मैटर पेमेंट हैज बीन मेड और नॉट. चाहे पैसे दिए गए हो या पैसे ना दिए गए हो, दैट डजंट मैटर. आपने अगर बेनिफिट डिराइव कर लिया है, आपने बेनिफिट ले लिया है, तो वो आपका एक्सपेंस कहलाएगा. अब कम टू आवर एग्जाम्पल. मिस्टर ए ने हमारे लिए काम किया 1st March से 31st March तक. वो 10,000 रुपए सैलरी मांग रहे हैं. वी हैव टू पे 10,000 रुपीज बट ड्यू टू सम प्रॉब्लम हम अभी उन्हें पैसे नहीं दे पा रहे हैं. अब यहाँ पे एक नया कंसेप्ट आया कि हमने अभी पैसे नहीं दिए हैं, ऑल्दो दैट इज कंसिडर एज एन एक्सपेंस. हम उसे तब भी एक्सपेंस मानेंगे. अब यहाँ पे क्या हो गया, जो मिस्टर ए हैं यानी मैं हूँ, मैं आपके लिए एक ऑब्लिगेशन बन गया. ऑब्लिगेशन मतलब हम जिम्मेदारी को कहते हैं. इट्स ऑब्लिगेशन. अकाउंट्स में हम इसे कह सकते हैं इट्स अ फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन. दैट मीन्स आपके ऊपर मैं एक जिम्मेदारी बन गया. यू हैव टू पे मी 10,000 रुपीज फॉर माई सैलरी फॉर विच सर्विसेज आई हैव ऑलरेडी बीन रेंडर्ड. मैंने आपको सर्विस इसके लिए रेंडर कर दी है. मैं सर्विस आपको दे चुका हूँ. तो अगर आपने पे कर दिया तो वो एक्सपेंस, अगर आपने पे नहीं किया तो दैट बिकेम योर ऑब्लिगेशन. और ऑब्लिगेशन जो होती है फर्म की, एक हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जो हम आगे फ्यूचर क्लास में डिस्कस करेंगे, दैट इज लाइबिलिटी. विल कम टू दिस टॉपिक इन लेटर क्लासेस. अगर आपने एक्सपेंस का पेमेंट नहीं किया तो इट बिकम योर ऑब्लिगेशन. ऑब्लिगेशन जब भी हम कहते हैं तो ऐसे सर पे हाथ चला जाता है. ऑब्लिगेशन मीन्स इट्स अ लाइबिलिटी ऑन यू. तो ऑब्लिगेशन, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन, विच मीन्स यू हैव टू पे इट नियर फ्यूचर, हम उसे अपनी लाइबिलिटी कहेंगे. ओके अब आप पूछोगे फिर इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा. ओके 10,000 रुपीज पे करना था बट हमने पे नहीं किया, तो ये 10,000 रुपीज आपका बनेगा लाइबिलिटी. और इस लाइबिलिटी को हमें एक नाम देना होगा. ओके बिजनेस में ये भी, अकाउंट्स में सॉरी, एक ये भी इंपॉर्टेंट चीज होती है बहुत. वी हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सपेंसेस. हमारे पास रेंट होता है, कमीशन होता है, डिस्काउंट होता है, ब्रोकरेज होता है, वाटर चार्जेस, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, बहुत सारे चार्जेस होते हैं. बट कॉमनली वी कंसिडर इट एज एन एक्सपेंस. हम उन सबको क्या कहते हैं, एक्सपेंस कहते हैं. यहाँ पे भी जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया मिस्टर ए, तो मिस्टर ए अगर हम कंसिडर करें, वी कंसिडर आर सेल्फ एज अ कंपनी, तो हमारे पास सिर्फ, वी डोंट हैव मिस्टर ए ओनली, वी हैव मिस्टर ए बी सी डी, देर आर लॉट ऑफ पर्सन इन आर कंपनी. बहुत सारे एम्प्लॉयज होंगे जिन्हें हमें सैलरी देनी होती होगी बट ड्यू टू सम रीजन वी आर नॉट एबल टू पे देम सैलरी. तो हम यहाँ पे सैलरी जो नहीं दे पाए हैं उसको हम कंसिडर करेंगे एज एन लाइबिलिटी. एंड वॉट इज द नेम ऑफ दैट लाइबिलिटी, उस लाइबिलिटी का नाम होगा मिस्टर ए. हमारी लाइबिलिटी का नाम है मिस्टर ए. दैट मीन्स वी हैव टू पे सर्टेन मनी टू मिस्टर ए. नाउ अगर हमारे पास बी भी हैं, डी भी हैं, एक्स भी हैं, वाई भी हैं, जेड भी हैं, देर आर लॉट्स ऑफ पीपल, लॉट्स ऑफ नंबर ऑफ मेंबर्स, लॉट्स ऑफ एम्प्लॉयज वी हैव, तो हम सबका अलग अलग अकाउंट नहीं बनाएंगे. इफ यू रिमेंबर आपने डेफिनेशन में पढ़ा होगा अकाउंटिंग इज एन आर्ट. अकाउंटिंग इज एन आर्ट और यही आर्ट है इन विच वी नो हाउ टू समराइज दोज डेटा, हाउ टू रिकॉर्ड दोज डेटा. हम सबका रिकॉर्ड करेंगे तो इट टेक सो मच ऑफ आर टाइम. तो हम मिस्टर ए हमारी लाइबिलिटी तो है बट हम इसको कलेक्टिवली all those people towards whom we have to pay certain money, hum collectively in logo ko kehte hain outstanding expense. hum collectively in sab ka naam likh denge outstanding expense aur ye outstanding expense will be recorded as liability. hum ise mante hain apni liability. again it does not matter the payment, it does not matter whether the payment has been made or not. हमने पहले example लिया था, उसमें हमने payment कर दिया for the next month, upcoming month हम payment कर दे रहे हैं, then too it is called expense, it has to be called as an expense. अगर हमने payment नहीं किया है तब भी उसको हम expense मानेंगे. Now here is an important role of dual aspect, या फिर आप लोग मानते होंगे, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि we have to record all those transactions at two different places, और All transactions have two aspects, one is debit and one is credit. इसमें यही हुआ है, हमारा dual aspect arise हुआ है. Dual aspect में that means अगर हम salary pay कर रहे हैं, if we pay our expense, तो हमारा cash चला गया और दूसरा हो गया expense. हमने दोनों को record कर लिया. One side your expense,
दैट मीन्स आपका एक्सपेंस है, हम उसे एज एन एक्सपेंस रिकॉर्ड करेंगे. अदर साइड आपका कैश का आउटफ्लो हुआ है, वी रिकॉर्ड दैट कैश. अगर हम एडवांस सैलरी पे कर रहे हैं तो नाउ देयर इज टू थिंग्स. पहला एक्सपेंस 10,000 विच वी हैव टू रिकॉर्ड एज एन एक्सपेंस. दूसरा कैश चला गया, दैट वी हैव टू रिकॉर्ड एट कैश. बट 10,000 की जगह हमारा कैश गया 20,000. 20,000 में से 10,000 एज एन एक्सपेंस जो हमने पे कर दिया है, बट 10,000 एज एन एसेट जिसका बेनिफिट अभी हमें आगे फ्यूचर में लेना है. थर्ड केस, हमें पेमेंट करना था बट वी आर नॉट एबल टू पे. अगेन इट इज एन एक्सपेंस, तो वी हैव टू रिकॉर्ड 10,000 एज एन एक्सपेंस बट हमने पे किया नहीं, तो कैश आउटफ्लो नहीं हुआ. तो कैश की रिकॉर्डिंग नहीं होगी. इंस्टेड ऑफ कैश हमारे यहाँ पे ऑब्लिगेशन क्रिएट होगी विच इज टर्म्ड एज लाइबिलिटी, तो वी रिकॉर्ड इट एज लाइबिलिटी. अभी हमने थ्री कॉन्सेप्ट पढ़े, वी हैव टू स्टडी मोर टू कॉन्सेप्ट, दैट इज योर लाइबिलिटी एंड इनकम. तो वील कम टू दोज पॉइंट्स इन नेक्स्ट वीडियो. होप सो आपको समझ में आया होगा. टिल कीप योरसेल्फ सेफ, घर पे रहिए, बाहर मत निकलिए. विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू सो मच.